अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। तो वेलकम बैक हो गया मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा लाइव व्लॉग। जो भी मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें। तो आज की वीडियो में शुरू करता हूँ। काफ़ी टाइम हो गया है, बजीज़ के चिक्स काफ़ी बड़े हो गए हैं, मैं इनको देख रहा हूँ और मुझे लगता है कि इनको अलग करने का टाइम आ गया चाहिए। नहीं, ये जो सामने बैठा हुआ है ये भी चिक्की है, बड़ा हो गया काफ़ी। ठीक है, खुद ही खा रहे पी रहे उड़ रहे हैं। सामने स्टिक पे बैठा हुआ है और बाकी के 3 इधर बैठे हुए हैं सामने, ये भी काफ़ी बड़े हो गए हैं। तो इनको खोल के चेक करते हैं। ये देखें, माशाल्लाह से चिक्स काफ़ी बड़े हो चुके हैं और ये फुल एक्टिव है। और फीमेल ने मेरे ख्याल से दोबारा अंडे दे दिए हैं और जोड़ा मैटिंग तो कर रहा था, लेकिन पता नहीं अभी इसने दोबारा अंडे दिए नहीं दिए। मैंने इसको दोबारा देखा नहीं है, देख लेते हैं। और आप दोस्तों ने मुझे बताना है कि इन चिक्स को अलग कर देना चाहिए इनके पेरेंट्स से या नहीं अभी, या थोड़े और दिन इंतज़ार करना चाहिए। इसीलिए देख लेता हूँ मैं। फ़िलहाल इसने अंडे तो नहीं दिए, लेकिन ये है कि माशाल्लाह से ये फुल एग पे आई हुई है। तो माशाल्लाह से बहुत अच्छी इसने बच्चों की केयर की है, बहुत अच्छे बच्चे संभाले हैं इसने। जितने निकाले थे सारे के सारे ही माशाल्लाह से इसने पाल दिए। और ये मेल है इसका, माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त पेयर है। फ़र्स्ट टाइम मेरे पास रेड आइज़ के बच्चे निकले हैं जब से मैं बर्ड्स का शौक़ कर रहा हूँ। फ़र्स्ट टाइम ये मेरे पास इतनी अच्छी ब्रीड हुई है रेड आइज़ की। बाकी तो हर तरह के बच्चे मैंने लाइफ में देखे हैं अपने पास बजीज़ के, लेकिन रेड आइज़ के बच्चे पहली बार मेरे पास निकले और बहुत अच्छी इनकी मतलब ग्रोथ हुई है और बहुत ज़बरदस्त। और ये दोनों पेयर ही बनेंगे, 4 हैं, 2 फीमेल है और 2 मेल है। तो इंशाल्लाह इसके भी आगे जाके पेयर बनाएंगे। और ये पेयर है, ये भी ब्रीड पे आ चुका है, ये भी मैटिंग वगैरह कर रहे हैं। इसको भी मैंने देखा था मैटिंग करते हुए, तो इसके भी चेक कर लेते हैं कि इनकी क्या सूरत हाल है। इनको भी सेपरेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, अभी देख लेते हैं। और मैं इनके लिए पालक वगैरह लेकर आ गया हूँ, तो ये मैं अभी इनको डालूँगा। ये इसी का ही वेट कर रहे हैं क्योंकि इनको सामने ही रखी हुई है मैंने इनके, तो ये देख रहे हैं, तरस रहे हैं। लेकिन फ़िलहाल मैं इनका थोड़ा चेकिंग कर लूँ कि क्या सूरत हाल है, उसके बाद फिर मैं इनको दाना पानी डालूँगा और पालक वगैरह भी डाल दूँगा। तो इसके चिक्स भी काफ़ी बड़े हो चुके हैं, ये भी बाहर आते हैं अंदर चले जाते हैं। ये है मेरा तीसरा पेड़, इसके बच्चे माशाल्लाह से काफ़ी बड़े हो चुके हैं। एक तो ये सामने बैठा हुआ है, ये तो काफ़ी दिनों से ये बाहर ही रह रहा है, बाहर ही घूम रहा है। और ये देखें, तो इसके भी काफ़ी बच्चे बाहर ही बैठे हुए हैं। एक दो है जो छोटे हैं, बाकी तो सारे इसके बाहर आ चुके हैं। तो आप दोस्तों ने मुझे बताना है कि मुझे इनके बच्चों को अलग कर देना चाहिए अभी, या कुछ दिन और वेट करना चाहिए। ये देखें कितना प्यारा चिक है ये मेल है, बहुत प्यारा बनेगा। ये स्पेंजल्स में बनेगा, ब्लू स्पेंगल्स है, स्लेटी ब्लू स्पेंगल्स, बहुत खूबसूरत मेल बनेगा ये बड़ा होकर। और ये पेयर है, ये भी दोबारा ब्रीड पर आ गए, मैटिंग कर रहे हैं ये भी। तो इंशाल्लाह ये भी बहुत जल्दी अंडे दे देंगे। और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको मज़ा आएगा इंशाल्लाह। मैं बाकी पैरट्स की भी अपडेट दूंगा, जो ऊपर छत पे पड़े हुए हैं 2 पेयर, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। सिर्फ ये वाला जो बच्चा है वो अभी छोटा है, लेकिन ये भी बहुत प्यारा बनेगा बड़ा होके। माशाल्लाह से बहुत प्यारा है, बहुत खूबसूरत स्लेटी कलर में बनेगा ये। तो इसको मैं अंदर डाल देता हूँ, बाकी तो सारे बड़े ही हो चुके हैं। बाकी इसकी मर्ती में चेक कर लेते हैं कि और कितने बच्चे इसके पड़े हुए। एक ये है और एक ये है, बस ये दोनों ही हैं जो अभी छोटे हैं, बाकी के सारे तैयार हो चुके हैं। ये देखें खुद से खा रहे पी रहे हैं। और एक इधर बैठा हुआ है,
और एक ये है, ये तो स्टिक पे बैठा हुआ है, ये इसकी फीमेल है। तो अभी मैं इनको दाना वाना भी डाल देता हूँ, दाना भी चेंज कर देता हूँ और पालक भी डाल देता हूँ मैं इनको। दाना भी मैंने इनका बहुत अच्छा बनवाया है। इसके अंदर लाल कंगनी, दूसरी कंगनी, काले बीज ज़्यादा मिकदार में, जवी वगैरह और भंग के बीज भी इसके अंदर हैं, ठीक है। और काफ़ी कुछ है, बाजरा भी इसके अंदर मिक्स है, बहुत ज़बरदस्त। तो दाना मैंने इनको डाल दिया है। जैसे मैंने इनको दाना डाला फ़ौरन से आ गए खाने के लिए, ये देखें। और ये भी माशाल्लाह से बड़े हो चुके हैं। 3 इसके पट्टे बाहर आ चुके हैं, 2 अंदर हैं और इसके भी सारे तैयार ही हैं माशाल्लाह से। और इसके भी सारे बाहर ही हैं। तो आप देखें, जैसे ही मैंने इनको पालक डाली है, पालक खाना छोड़ के पालक पर आ गए हैं दोनों, फीमेल और मेल। और ये बच्चा भी खाने लग गया है। और इधर से ये भी आ गए हैं बाहर, ये भी अभी खाएंगे। तो कैसे लगी आपको मेरे पेयर और इनके चीक्स, और मुझे बताना है कि मैं इनको अलग करूं अभी या थोड़ी देर और रहने दूं, 4-5 दिन और रहें इसके अंदर। देखें, ये भी फुल तैयारी पर है, दोबारा ब्रीड पर आ गए ये भी। और ये वाला पेयर भी दोबारा ब्रीड पर है, ये भी इंशाल्लाह भी आ जाएगा। खाएंगे। देखें कैसे मस्त हो गए, सो रहे हैं जैसे भंग पी होती है इन्होंने, फुल मस्त हो के सोए पड़े। चलो भाई उठो। चलो मैं इसको अंदर ही डाल देता हूँ फिलहाल, क्योंकि अंदर ही अच्छे से खा पी लेंगे। ये तो काबू ही नहीं आ रहा मेरे। ये देखिए, ये पेड़ बनेगा बड़ा होकर। ये बहुत प्यारा बच्चा निकला है, फैलो है, फैलो का निकला ये है इधर फिंचेस। इनको भी मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट के पालक वगैरह दे दी थी, क्योंकि इनके लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। पालक में विटामिन होते हैं और गर्म भी होती है पालक, तो इनके लिए बहुत सही है। इनके बच्चे भी हैं, तो इंशाल्लाह बच्चे भी जल्दी बड़े हो जाएंगे तो इनकी भी जगह चेंज करेंगे। देखें काफ़ी बड़े हो चुके हैं इनके बच्चे भी। तो ये थी फिंचेस की अपडेट थोड़ी सी। तो अब चलते हैं ऊपर बाकी पैरट्स के पास। तो ये बस लगे रहेंगे, इनका भी दाना पानी मैंने चेंज कर दिया, दाना भी मैंने इनको डाल दिया। तो ये देखें सारे ही खा पी रहे हैं इधर, मस्त मस्त माहौल, मिठे चौल अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं अच्छे से। भाई हमारे पास रहोगे तो खुशी से ही रहोगे, हर चीज़ मिलेगी आपको, टेंशन ही रहनी। देखें माशाल्लाह से खुश हैं। अभी मैं आ गया हूँ मुर्गियों के पास और बाकी के बजीज़ के पास। ये मैडम इधर घूम रही है और चलो इनके अंदर चलते हैं, केज के अंदर। ये सब डाल देता हूँ मैं इनको। चलो जी, तो ये है मेरे 2 पेयर, एक ये है और एक ये है। निकम्मों ने अभी तक ब्रीड नहीं की है, मैंने इनकी जगह भी चेंज कर दी। पता नहीं इनको क्या मसला है, मुर्गियों से डर रहे हैं या इनको माहौल में मज़ा नहीं आ रहा। तो एक ये पेयर है, ये तो माशाल्लाह बहुत खूबसूरत पेयर है। क्रिस्टेड की फ़ीमेल है स्पेंगल्स में, और क्रीमी अर्ली मेल है। मैंने इनके लिए बॉक्स वगैरह भी लगाया हुआ है। तो मैं अभी इनको पालक वगैरह डाल देता हूँ
क्योंकि मुर्गियां भी बेसब्री हुई पड़ी हैं देख के। और ये ठाकुर साहब, इस मुर्गे का नाम मैंने चेंज कर दिया क्योंकि पहले मैंने इसका नाम रखा था मजनू। मजनू इस पर सूट नहीं करता क्योंकि इसकी हरकतें ठाकुरों वाली हैं। रौब झाड़ता है ये फुल, क्योंकि ये मुझ पे भी रौब झाड़ता है, मुझे भी मारता है कभी कभी। तो मैंने कहा बेटे आप पे मजनू सूट नहीं करता, मजनू तो बहुत पोलाइट होते हैं, तो इसलिए मैंने इसका नाम चेंज कर दिया। तो अभी मैं इनको पालक वगैरह डाल देता हूँ, क्योंकि इनको मैं बहुत कम ही इनका ध्यान रखता हूँ। ज़्यादा ध्यान मेरा नीचे ही होता है क्योंकि ये ऊपर है, छत पे पड़े हुए हैं, तो इन बेचारों को इतनी मैं केयर नहीं दे पाता जितनी नीचे वालों को प्रोटोकॉल मिलता है। इनको उस तरह से प्रोटोकॉल नहीं मिलता, तो इसलिए आई एम रियली सॉरी कि मैं आप लोगों को इतना प्रोटोकॉल नहीं देता, लेकिन आप लोगों की भी अब केयर किया करूँगा क्योंकि मेरे लिए सब बराबर है। लेकिन ये है कि ये ऊपर है, छत पे पड़े हुए हैं, तो फिर मेरा ज़्यादा ध्यान नहीं जाता इनके ऊपर, क्योंकि मैं ऊपर कम ही आता हूँ। तो इसलिए सॉरी सॉरी सॉरी, मैं आप लोगों की इतनी ज़्यादा केयर नहीं करता, क्योंकि जो भी सारा प्रोटोकॉल है वो नीचे वाले तोतों को ही ज़्यादा मिलता है, इनको इतना ज़्यादा प्रोटोकॉल नहीं मिलता। मैंने इनको पालक वगैरह डाल दी है, अब बारी है मुर्गियों की। चलो आजो बेटा, आजो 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 भैया, आजो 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 आजो। तो मैंने इनको भी पालक डाल दी है, सफाया कर देंगे, ये बहुत शौक़ से खाते हैं पालक। पालक वगैरह ग्रीनरी वगैरह हर परिंदा ही बहुत शौक़ से खाता है, चाहे जो मर्ज़ी परिंदा हो। तो ये भी बहुत जल्दी सफाया कर देंगे इनका। लेकिन मुझे लगता है कि मुझे ना छोटे छोटे पीसेस और ज़्यादा छोटे करने चाहिए थे, तो पता नहीं इनसे खाए जाएंगे नहीं खाए जाएंगे। खैर इनकी चोंच काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है, तो ये खुद ही तोड़ वोड़ के खा लेंगे। और उधर से वो भी आ गए हैं। तो ये मुर्गी काफ़ी देर से बैठी हुई थी अंडा देने के लिए, मेरे ख्याल से अंडा दिया पड़ा उसने, मैडम साहिबा ने, और दोनों ही अंडे देने लग गई हैं माशाल्लाह से। और ये ठाकुर साहब ज़िबा होते होते बच गया है, क्योंकि हमारे पड़ोसी इसके काफ़ी दुश्मन हुए पड़े हैं। तो ये बेचारा कल ज़िबा होते होते बच गया, अल्लाह ने इसको ज़िंदगी दे दी है। मैंने कहा तुम टेंशन ना लो, मैं तुम्हारे लिए खड़ा हूँ, मैं तुम्हारे लिए स्टैंड लूँगा, स्टैंड फॉर ठाकुर। कैसा लगा आप लोगों को ये मेरा ठाकुर साहब? और आप लोगों को ये पेड़ कैसे लगे मेरे, ये ज़रूर बताइएगा। और आप लोगों ने ये भी बताना है कि मुझे जो बाकी वाले पेयर्स हैं जो नीचे पड़े हैं वो भी ऊपर ला के शिफ्ट कर देने चाहिए, या वो वहीं पे ही सही हैं, ताकि इनका भी माहौल बन जाएगा एक। और अभी भी यहाँ पे टेम्परेचर कम नहीं हो रहा है, हैरत की बात है। नवंबर आने वाला है और अक्टूबर का लास्ट हो गया, ऑलमोस्ट अक्टूबर ख़त्म हो गया, लेकिन फिर भी अभी तक गर्मी है यहाँ पे। तो यहाँ पे मौसम ठीक होगा तो फिर ही ये भी ब्रीड करेंगे। माशाल्लाह से पेड़ सेट हैं, फुल लगे हुए पेड़ हैं, आप देख सकते हैं, फुल सेट हैं ये देखिए माशाल्लाह से। और ये भी फुल सेट पेड़ है। पेड़ तो बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह से दोनों ही, लेकिन जब ब्रीड पर आते हैं फिर और भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। ये पेड़ बहुत खूबसूरत, मैंने इसका बॉक्स भी लगाया हुआ है, बॉक्स भी मैंने इनका बहुत अच्छा लेकर आया हूँ मैं, फुल बड़ा खुला बॉक्स है इनका, ताकि आराम से ब्रीड शरीड करें, अंडे बच्चे दें। और ये इधर मैडम लगी पड़ी है। हाँ, कोई मसला तो नहीं आ रहा खाने पीने में? ठाकुर साहब और ठाकुर साहब, मैं जैसे ही मुर्गी को पकड़ूंगा ये मुझे मारेगा, मारने के लिए भागेगा। ये ऐसा है, ऐसा ये जालिम मुर्गा है, तो इसलिए आज से इसका नाम ठाकुर रख दिया। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आप दोस्तों को पसंद आई होगी और आपको मेरे ये वाले पेड़ भी अच्छे लगे होंगे।
तो आप लोगों ने ये भी बताना है कि पट्ठों को अलग कर दूं अभी या थोड़ा दिन और वेट करूं। दूसरा ये भी बताना है कि बाकी के पेयर्स भी इधर साथ में ला के एडजस्ट कर दूं या वहीं पे ठीक है। तो वीडियो को एंड करते हैं। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आप दोस्तों को पसंद आई होगी और ये ठाकुर साहब भी पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, बहुत सारा प्यार। और यार आप लोग सब्सक्राइब कर दिया करो यार, एक सब्सक्राइब ही तो करना होता है। इतने लोग मेरी वीडियोस देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब किए बिना ही भाग जाते हैं, तो ये तो बहुत गलत बात है। आप लोग सब्सक्राइब किया करो ना, ताकि मेरी भी उम्मीद बढ़े और मुझे भी इंस्पिरेशन मिले, ताकि मैं भी और वीडियोस बनाऊं और अच्छी अच्छी टॉपिक्स पर। तो सब्सक्राइब किया करो। सब्सक्राइब करने से आप लोगों का कुछ भी नहीं जाता, सिर्फ एक क्लिक ही करना होता है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।